नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप सभी का मेरे चैनल में। दोस्तों, गुरु नानक देव यूनिवर्सिटी में 105 पदों पर भर्ती निकल कर आई है। दोस्तों, ये टीचिंग और नॉन टीचिंग दोनों प्रकार की इसमें पोस्ट रहने वाली हैं। फिलहाल यह वीडियो में आपको कलर के कम जूनियर डाटा एंट्री ऑपरेटर के जो 35 पदों पर जो भर्ती निकल कर आई है उसके लिए बना रहा हूँ, उसका विस्तार देना चाहता हूँ। तो दोस्तों, इस पर 35 पदों पर ये भर्ती है। सबसे पहले आपने गूगल का पेज ओपन कर लेना है और उसमें आप विस्तार से देखने के लिए टाइप करेंगे www.gnu.ac.in। आप इस वेबसाइट पर जाकर आप विस्तार से देख सकते हैं डिटेल को। कलर की जो भर्ती है दोस्तों, आप इसमें भर्ती के लिए जो आवेदन है 11 जनवरी 2023 से आप आवेदन कर सकते हैं और आवेदन की अंतिम तिथि है 31 जनवरी 2023। 31 जनवरी 2023 तक का आप आवेदन कर सकते हैं। जैसे आप गूगल में इस पेज को ओपन करेंगे, सबसे पहले आपको एडवर्टाइजमेंट दिखेगा। जनवरी 2023 का एडवर्टाइज नंबर है जनवरी 2023। आपको एक जगह पे क्लिक हियर फॉर डिटेल्स लिखा हुआ शो होगा, आप वहाँ पे क्लिक करके आप अधिक डिटेल प्राप्त कर सकते हैं। अब मैं आपको इस पोस्ट के लिए जो योग्यता मांग रखी है वो दिखा देता हूँ। आपको आपके स्क्रीन पर सो रहा होगा। कलर के कम जूनियर डाटा एंट्री ऑपरेटर्स के लिए क्या क्वालिफिकेशन मांग रखी है। BCA किया हो या BSc किया हो IT से, BSc कंप्यूटर साइंस से और 50% मार्क्स होने चाहिए, या फिर ग्रेजुएशन विद कंप्यूटर साइंस, इसमें भी 50% मार्क्स होने चाहिए, या फिर ग्रेजुएशन विद एटलीस्ट 50% मार्क्स एंड PGDCA, या तो PGDCA उनने किया हो, या फिर BTech हो या BE हो। इस प्रकार से योग्यता मांग रखी है 50% मार्क्स के साथ। तो आप अपनी स्क्रीन पर देख रहे होंगे मास्टर्स से डिग्री इन कंप्यूटर साइंस या कंप्यूटर एप्लीकेशन IT फ्रॉम ए रिकॉग्नाइज्ड यूनिवर्सिटी इंस्टीट्यूट। मतलब उनने IT में डिग्री हो उनके पास, या मास्टर डिग्री हो और 50% उनके मार्क्स होने चाहिए। इस प्रकार की इनने योग्यता मांग रखी है। और देख लीजिए, आपकी स्क्रीन पर सो रहा होगा ये क्वालिफिकेशन का नंबर 1 पार्ट है ये, और नंबर 2 पार्ट देख लीजिए। नंबर 2 पार्ट एक जगह पे सो रहा होगा, रेड कलर से मैंने निशान लगा दिया है वहाँ पर देखिए क्या लिखा हुआ है। वहाँ पे लिखा हुआ है मस्ट हैव पास्ड पंजाबी सब्जेक्ट अप टू मैट्रिक स्टैंडर्ड। मैट्रिक तक आपकी पंजाबी का एक सब्जेक्ट कम से कम होना चाहिए। तो पंजाबी सब्जेक्ट इनने ये भी यहाँ पे मेंशन की हुई है, तो आप इसको भी देख सकते हैं। अब नोट दिया हुआ है एक जगह पे, देयर विल बी ए रिटन एंड प्रैक्टिकल टेस्ट। इस भर्ती के लिए जैसे कलर के कम जूनियर डाटा एंट्री ऑपरेटर के लिए आपका रिटन टेस्ट होगा और प्रैक्टिकल टेस्ट होगा। अब यहाँ पर दिया हुआ है डाउनलोड द इंस्ट्रक्शन। ये यहाँ पे क्लिक करके आप इंस्ट्रक्शन इनके देख सकते हैं, इसका विस्तार से आप इंस्ट्रक्शन देख सकते हैं। तो यहाँ पे मैंने ऑलरेडी इंस्ट्रक्शन निकाल रखा है, तो मैं आपको स्क्रीन पर दिखा रहा हूँ। ये आप अपनी स्क्रीन पर देख सकते हैं, इंस्ट्रक्शन दे रखे हैं कलर के कम जूनियर डाटा एंट्री ऑपरेटर के। टोटल इसमें 8 पॉइंट दे रखे हैं। 8 पॉइंट में आपको विस्तार से बताता हूँ। दोस्तों, ये PDF का पेज आपकी स्क्रीन पर शो रहा होगा, आप चाहें तो उसका स्क्रीनशॉट ले सकते हैं और जूम करके विस्तार से पढ़ सकते हैं। नंबर 1 पॉइंट है दोस्तों, इसमें दिया हुआ है 100 अंकों के पेपर होंगे। 100 अंकों के 2 पेपर होंगे, मतलब 80 अंक का थ्योरी होगी, 80 अंक की थ्योरी होगी आपकी, और 20 अंक की प्रैक्टिकल होगा आपका। तो थ्योरी पेपर में बहुविकल्पीय प्रकार के क्वेश्चन आएंगे। 80 नंबर का ये क्वेश्चन, 80 नंबर होंगे, 80 नंबर के क्वेश्चन आएंगे और बहुविकल्पीय टाइप के होंगे ये। और कोई नेगेटिव मार्किंग नहीं है, ये एक अच्छी बात है कि इसमें कोई नेगेटिव मार्किंग नहीं है, कोई भी नकारात्मक अंकन नहीं होगा। ठीक है। और नंबर 3 पॉइंट देख लीजिए, थ्योरी और प्रैक्टिकल टेस्ट में जो क्वालिफाई करेंगे उम्मीदवार, उनको कम से कम 50% तो आना ही चाहिए, मतलब 50% उनको नंबर आने चाहिए उनके। इसको इस हिसाब से समझ सकते हैं, जैसे थ्योरी में जैसे 80 नंबर का थ्योरी होगी तो कम से कम आपको 40 नंबर लाने होंगे पास मार्किंग नंबर। पास होने के लिए इसमें कम से कम 40 अंक तो लाने ही होंगे। हालांकि मेरिट अलग चीज़ है, मेरिट पूरे 100 में से बनेगी, लेकिन ये कह रहे हैं कि कम से कम 80 में से 40 तो लाने ही पड़ेंगे क्वालिफाई करने के लिए। और प्रैक्टिकल में 20 में से 10 अंक कम से कम लाने होंगे क्वालिफाई करने के लिए। हालांकि मेरिट 100 अंकों से तैयार की जाएगी। देखिए, 40 जो नंबर ले आएगा तो वो क्वालिफाई कर जाएगा, लेकिन जॉब पाने के लिए पूरे 100 नंबर में से जो हाईएस्ट नंबर आएंगे उस हिसाब से मेरिट बनेगी। तो जिनके हाईएस्ट होंगे तो उनका सिलेक्शन होगा। आप समझ गए होंगे ये चीज़ें। जैसे जो थ्योरी में जो क्लियर कर जाएंगे, 40 अंक जो ले आएंगे थ्योरी में, उनको बुलाया जाएगा प्रैक्टिकल के लिए। जो थ्योरी में पास हो जाएंगे उन्हीं को प्रैक्टिकल के लिए बुलाया जाएगा। जो थ्योरी में ही पास नहीं होंगे तो वे प्रैक्टिकल को भी नहीं बुलाया जाएगा उनको प्रैक्टिकल के लिए। ठीक है।
थ्योरी का पेपर नंबर 4 पॉइंट देख लीजिए। थ्योरी का पेपर पोस्ट ग्रेजुएशन डिप्लोमा के लिए निर्धारित पाठ्यक्रम से अलग होगा। यहाँ पे दिया हुआ है, देखिए, गुरु नानक देव विश्वविद्यालय से कि कंप्यूटर एप्लीकेशन PGDCA में मूल्यांकन नंबर 5 पॉइंट देख लीजिए। मूल्यांकन कंप्यूटरीकृत होगा, मूल्यांकन जो होगा कंप्यूटर के द्वारा होगा। अब नंबर 6 पॉइंट देख लीजिए। नंबर 6 पॉइंट में इनने जो थ्योरी के बाद जो प्रैक्टिकल होगा, जो लोग थ्योरी में क्वालिफाई कर जाएंगे, जब उनको प्रैक्टिकल के लिए बुलाया जाएगा तो नंबर 6 पॉइंट में दे रखा है कि प्रैक्टिकल में किस प्रकार से ये नंबर देने वाले हैं। प्रैक्टिकल आपका 3 भागों में इन्हें बांट दिया है। भाग 1 में आपका पुरस्कार सूची में प्रवेश, मतलब एंट्रिंग ऑफ अवार्ड लिस्ट, आपके जो है एंट्री कराई जाएगी, अवार्ड लिस्ट आपसे बनवाई जाएगी, कंप्यूटर के सामने आपको बैठाया जाएगा और आपने या तो आपको एक्सेल शीट में बनवाएंगे ये, या फिर MS वर्ड में ये चीज़ बनवाएंगे। आप आसान भाषा में अगर समझें तो ये जो मार्कशीट जो बनाते हैं हम, ये एक्सेल में या वर्ड में जो बनती है ये, वो आपसे बनवाएंगे। अब इसमें भी 2 चीज़ें हैं, एक तो हो सकता है आपको पूरा डाटा दे दें और आपको सेम वो टाइप वो फॉर्मेट बना के दिखाना पड़ेगा वहाँ पे, या फिर आपको वो कंडीशन दे देंगे कि ये नाम है, इनके इतने इतने नंबर हैं, आपको फार्मूला वगैरह सब लगा के पूरी सीट तैयार करनी होगी वहाँ पे। बाकी आप यूट्यूब पे जैसे सर्च करेंगे एंट्रिंग ऑफ अवार्ड लिस्ट, आप इसको सर्च करेंगे तो आपको बहुत सारे वीडियो मिल जाएंगे इस टॉपिक पे, आप उनसे प्रैक्टिस कर सकते हैं। उन वीडियो को आप देखना और घर पे प्रैक्टिस करना कि कैसे मार्कशीट को बनाया जाता है। एक्सेल शीट में भी बनती है ये और वर्ड में भी बनती है। तो इस प्रकार से आप सीख सकते हैं, घर पर ही कंप्यूटर पे सीख सकते हैं, और मोबाइल भी है आपके पास तब भी इस चीज़ को सीख सकते हैं। कोई बहुत ज़्यादा कठिन नहीं होता है। जैसे मान लिया जाए 10 लड़कों के लिए वहाँ पे लिस्ट बनाने के लिए तैयार करनी होगी वहाँ पे, तो आपने एक को बना के देखना है, एक का फॉर्मूला जो हो गया, फॉर्मूला जो एक की लिस्ट पे लगेगा वही कॉपी करके पेस्ट कर देना होता है, तो आसान तरीके से ये चीज़ बन जाती है। आप एक आध वीडियो देखेंगे तो आप इस चीज़ को समझ जाएंगे। इसके लिए आपको 6 नंबर मिलेंगे। ये सब चीज़ें प्रैक्टिकल होंगी, आपको कंडीशन वहाँ पे दी जाएगी, आपने खुद ही एक्सेल शीट या वर्ड शीट वो अपने यहाँ बताएंगे किस में आपने बना के दिखानी है, आपने उसी में बना के उनको दिखानी होगी। आपको 10 मिनट के अंदर में ये चीज़ बनानी होंगी, 10 मिनट में आराम से बन जाती है ये चीज़ें। और इसी का दूसरा पॉइंट है कंप्यूटर इंग्लिश टाइपिंग ऑन कंप्यूटर। आपने ये अच्छी बात है कि कंप्यूटर पे हो रही है टाइपिंग, ठीक है, कोई टंकड़ मशीन पे नहीं होगी, भारी भरकम मशीन पे आपने टाइपिंग नहीं करनी है। ये टाइपिंग जो है कंप्यूटर पे होगी, आपके कंप्यूटर स्क्रीन पर ही आपका मैट्रिक्स होगा और उसी पे आप देख के टाइप करना होगा। ये 10 मिनट की ये टाइमिंग दे रखी है इनने, 10 मिनट की टाइमिंग होगी और 7 नंबर मिलेंगे इसके लिए। देखिए, एंट्रिंग ऑफ अवार्ड लिस्ट बनाने के लिए आपको 6 नंबर मिलने वाले हैं और इंग्लिश टाइपिंग के लिए आपको 7 नंबर मिलने वाले हैं और 10 मिनट की टाइमिंग दे रखी है इनने। उसके बाद नंबर 3 पॉइंट है पंजाबी टाइपिंग का। पंजाबी टाइपिंग ऑन कंप्यूटर, कंप्यूटर पे आपके पंजाबी टाइपिंग होगी, इसके लिए भी आपको 10 मिनट का टाइम दिया जाएगा और इसके बदले भी आपको 7 नंबर मिलेंगे। तो इस प्रकार से आपके 20 नंबर पूरे हो जाएंगे। दोस्तों, जो आपका ये पैराग्राफ आएगा, जो इंग्लिश टाइपिंग और पंजाबी टाइपिंग का जो पैराग्राफ आएगा, ये 200 वर्ड का ये पैराग्राफ रहेगा। तो 200 वर्ड का ये पैराग्राफ रहेगा जो आपने टाइप करना होगा। 200 वर्ड का तो ये पैराग्राफ रहेगा। अब इनने टाइमिंग दे रखी है 10 मिनट की। अगर आप इस हिसाब से अगर कैलकुलेशन करते हैं तो 1 मिनट में 20 शब्द अगर कोई टाइप करता है तो समझ लीजिए 10 मिनट में 200 शब्द। तो इस हिसाब से आप ये कह सकते हैं कि 10 मिनट में 200 शब्द का टाइप करने का मतलब है कि 20 की स्पीड, 1 मिनट में 20 शब्द, ठीक है। 1 मिनट में 20 शब्द टाइप करोगे तो 10 मिनट में आप 200 शब्द टाइप कर लोगे। तो कहने का मतलब है कि 20 की स्पीड मांग रखी है, जो कि काफ़ी कम स्पीड मांग रखी है। ये बहुत अच्छी बात भी है आपके लिए, ये काफ़ी सही चीज़ है कि आप आसानी से इस टेस्ट को क्वालिफाई कर सकते हैं। लेकिन बस इसमें यह है कि आपने इसमें इंग्लिश के साथ साथ पंजाबी टाइपिंग भी सीखनी पड़ेगी। पंजाबी टाइपिंग में भी आपने टेस्ट देना है। बस ये है कि दोनों चीज़ें इनने जोड़ दी हैं, दोनों टेस्ट देने हैं, लेकिन इनने स्पीड कम मांग रखी है। ये आपके लिए सही भी है। आगे के पॉइंट पढ़ लेते हैं। जैसे नंबर 7 पॉइंट है, उपरोक्त भाग 1, 2, 3 में से किसी एक में 15 या अधिक गलती करने वाले उम्मीदवारों को उसमें 0 अंक दिए जाएंगे। मतलब जो ये पॉइंट हैं भाग 1, भाग 2, भाग 3, इसमें जो भी आपका ये प्रैक्टिकल होने वाला है, इसमें 15 मिस्टेक से ज़्यादा कर दी या 15 मिस्टेक आपने कर दी तो 0 नंबर मिलेंगे। मतलब आपको जो मिस्टेक का जो दायरा है, जैसे मिस्टेक का दायरा है वो कम से कम 15 से कम होना चाहिए आपके। 15 मिस्टेक नहीं होनी चाहिए, 15 से ज़्यादा मिस्टेक नहीं होनी चाहिए।
आपके टाइपिंग में भी और चीज़ों में भी मिला के। ठीक है, ये चीज़ें आप समझ गए होंगे। अब इससे अगला वाला पॉइंट है, 8 नंबर पॉइंट है, प्रैक्टिकल के अंकों की गणना प्रत्येक 3 के लिए 1 अंक घटा कर की जाएगी गलतियों से। मतलब 3 गलती पर 1 अंक ये काट देंगे। प्रैक्टिकल के दौरान जो भी आपकी गलतियाँ होंगी, 3 गलतियों पर 1 अंक ये कम कर देंगे। इस हिसाब से कैलकुलेशन करेंगे। आशा करता हूँ आप ये जो भी चीज़ें मैंने आपको बताई हैं, ये चीज़ें समझ गए होंगे आप लोग। फिर भी अगर कोई डाउट रह जाता है तो आप वेबसाइट में जाकर नोटिफिकेशन देख सकते हैं, विस्तार से उसको पढ़ सकते हैं। और दोस्तों, इसके लिए जो भी टाइपिंग है, आप पंजाबी टाइपिंग तो आप अपने आसपास क्षेत्र से सीख सकते हैं, या ऑनलाइन आपको कोई और चैनल मिलता है तो वहाँ से सीख सकते हैं। और इंग्लिश टाइपिंग अगर आप सीखना चाहते हैं तो आप मेरे चैनल के लोगो पे क्लिक कीजिए और प्लेलिस्ट पे कीजिए क्लिक। वहाँ आपको इंग्लिश टाइपिंग फ्री कोर्स के वीडियो मिल जाएंगे। आप उन वीडियो को देखकर घर पे आराम से आप टाइपिंग सीख सकते हैं। बहुत कम स्पीड मांग रखी है, आराम से आप क्वालिफाई कर जाएंगे इस स्पीड के लिए। आप आराम से डे 1 डे 2 करके इस प्रकार से वीडियो बना रखे हैं मैंने, वो डे 1 से आप शुरू करना। अगर कंप्यूटर है तो बहुत अच्छी बात है, अगर कंप्यूटर नहीं है तो मोबाइल को कीबोर्ड से कनेक्ट कर लेना, और घर पे बैठे आप आराम से अंग्रेजी टाइपिंग सीख जाएंगे। और अंग्रेजी सीख जाएंगे तो फिर उसके बाद पंजाबी टाइपिंग भी सीख जाएंगे आप, क्योंकि अंग्रेजी आसान टाइपिंग होती है, आसान से उंगलियां आपकी सेट हो जाएंगी कीबोर्ड में, तो उसके बाद आप टाइपिंग पंजाबी टाइपिंग भी आराम से सीख जाओगे। आशा करता हूँ आपको जानकारियाँ सब समझ में आ गई होगी। दोस्तों, टाइपिंग से जुड़ी भर्तियों की जानकारी और टाइपिंग कोर्स के लिए इस चैनल को सब्सक्राइब करें और वीडियो को लाइक करें। धन्यवाद।